अधर्म के आया हुआ धन शास्त्र के मुताबिक उसका क्या आप निर्धारण करेंगे? पूरे परिवार की बुद्धि भ्रष्ट कर देगा, पूरे परिवार की, और ऐसा कलह अशांति उत्पन्न होगी कि पति पत्नी माता पिता पुत्र परिवार में कभी शांति नहीं रह पाएगी और कोई न कोई भयानक रोग या ऐसी संतान जो जीवन भर तुम्हें जलाती रहेगी। अब पूरे जीवन उसको संभालते रहो। तुम्हारे कर्म का, चाहे अभी का ले लो चाहे पीछे का ले लो, हिसाब होगा, तुम्हें भोगना पड़ेगा।